और रनिंग को भी नहीं जा पाई। जार का भी पानी खत्म हो गया, आज जार भी लेना पड़ेगा अपने को। और हम अभी घर पे ही पड़े हुए हैं क्योंकि मम्मी इधर नहीं है तो कोर्ट भी जाने नहीं मिल रहा है। वहीं पर कोर्ट है और कचेरी भी वहीं पर है। अभी हमारा पुराना फ्रिज जा रहा है और ये नया फ्रिज आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह से। देखो माशाल्लाह से अब ये बड़ा फ्रिज आ चुका है। अब हमारी टेंशन दूर हो चुकी है। आज वो गैदरिंग में जा रहे हैं उनके पास इंग्लिश स्कूल। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मतलब अस्सलाम वालेकुम फिल फैमजा के सब उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है एक फिर से नए से व्लॉग में। तो अभी हम सुबह उठ चुके हैं और बहुत सारा भरपूर कचरा पट्टी भी खा चुके हैं। तो अभी हम जा रहे हैं दुकान पे क्योंकि गिरा खा चुके हैं और दुकान भी हमने कब से खोल रखी है। और ये है हमारी ज़ारा सामान लेने आई है। देखते हैं कि उनको क्या चाहिए क्या नहीं। क्या चाहिए ज़ारा? स्कूपीटोस। ये लड़की स्कूपीटोस बहुत खाती है। देखो ये स्कूपीटोस बहुत खाती है लड़की। गुड़िया किधर है? घर पे। और उनको भी भेजो सामान लेने के लिए, ठीक है। 100 की नोट लाए हैं आज ये। तो इतने दिन ना फिर से मैंने कंट्रोल पा लिया था मेरे खाने पीने पे, लेकिन फिर से मेरा कंट्रोल छूट गया और अभी मैं दुकान की कुछ भी कचर पचर खाते बैठ रही हूँ। और सुबह से मैंने इतना कुछ खाया, क्या है बोलूँ, एकदम पेट भी भरा हुआ है। और रनिंग को भी नहीं जा पाई, कल भी नहीं जा पाई थी और आज भी नहीं जा पाई। तो कोई बात नहीं, अभी आज के दिन ही बस एंजॉय करेंगे खाना पीना। उसके बाद कल फिर से जॉगिंग चालू करेंगे और स्ट्रिक्ट डाइट पे चले जाएंगे। क्योंकि यार ये जो अपन खाना पीना करते ना, ये क्षणिक सुख है। क्षणिक सुख मतलब जब तक चिप्स खाएंगे मुंह में रहेगा, टेस्ट मुंह में रहेगा, और उसके बाद जैसे आप निकल लेंगे टेस्ट खत्म, उसका सुख खत्म। तो वैसे ही मैं आप लोगों को कह रही हूँ, 2 मिनट की सुख के लिए क्यों अपनी सेहत खराब करना। और अभी इडली वाले अंकल भी आ चुके। मेरे पेट में तो इतनी जगह नहीं कि मैं इडली वड़ा लेके खा सकूँ। अरे गुड़ी, क्या चुड़ैला जैसे आके खड़े रहते हो। और ये देखो गुड़ी के माथे पे, गुड़ी को लग गया था। सकीना दीदी और इनकी बहन उनको झुला रहे थे गोदी में। तो ये इधर अंदर आओ। हाँ कोई बात नहीं, आ जाओ, ठीक है मत आओ। वो बोल रहे जूते पहने हुए। तो सकीना दीदी उनको झुला रहे थे तो ऐसे गिर गए, सीधा उनका इधर ही चीरी लग गया और खून आ रहा था, है ना गुड़ी? फिर अभी ठीक है ना? अभी ठीक है। इडली वड़ा लेने के लिए आई? क्या है आपके हाथ में? तो अभी गुड़िया सामान लेके जा चुके हैं और जाते जाते क्या बोलते थे, नीला सोडा दो। मैं बोला नहीं बेटी, आपके सिर्फ 5 रुपए ही बचे हैं। तो वो बोलने लगी नहीं, टीचर ने बोला है कि स्कूल में सोडा लाओ। बोला हाँ स्कूल में सोडा भी लाओ, ऐसा भी बोला रहेगा कि थम्स अप भी लेके आओ। कमाल के बच्चे आजकल के। तो सुबह सुबह हमको क्रेविंग्स हो रही थी कि आज चाय बना के पीते। वैसे तो मैं दूध पीने वाली थी, लेकिन डैडी की खातिर मैं बोला नहीं, उनको भी पिला देंगे चाय 2 घुट के, फिर उनको किधर जाना नहीं पड़ेगा, घर में ही पी लेंगे। तो उनको भी दिया और मैंने भी पिया। और खाला के लिए भी मैंने रखा है क्योंकि 2 दूध पैकेट की चाय बनाई थी तो और चाय बच गई। हाँ, जार का भी पानी ख़त्म हो गया, आज जार भी लेना पड़ेगा अपने को। तो इसको बाहर लेके जाते हैं। नल भी चालू है इसका। इसको बाहर लेके जाके रखते क्योंकि जार वाले अंकल आते हैं ना, वो बोलते हैं कि आप बाहर ला के रखिए, मैं बराबर से आपको जार दे दूंगा। और घर में पड़ा रहेगा तो खाली ही पड़ा रहेगा, इससे अच्छा है तो बाहर लेके जाके रखते, ठीक है। तो अभी 9 बज रहे हैं और 9 बज के भी चले गए और अभी तक हमारे दुकान के सामने देखो झाड़ू नहीं हुआ पड़ा है। तो इसीलिए जल्दी से झाड़ू मारते हैं और फिर पानी छिपते हैं, क्योंकि बिना झाड़ू के मुझे अच्छा भी नहीं लग रहा था दुकान के सामने, क्योंकि अपना रूटीन टूट गया ना, पूरा रूटीन ही ख़राब हो गया दिन भर का। तो कोई बात ना, खैर मैंने झाड़ू यहाँ पर रखा है, जल्दी से झाड़ू उठाते और दुकान के सामने एकदम झाड़ू मारते हैं, फ्रेश कर देते, एकदम पानी भी छिप देते, क्योंकि भरपूर ड्रामों में पानी भरा है। ये ठंडी का भरपूर पानी मिल रहा है मगर उसका वापर नहीं हो रहा है। तो सुबह क्योंकि पानी भरा था और उसके अंदर कीड़े हो रहे थे ड्राम के अंदर, तो मैंने ड्राम में पानी नहीं भरा। मैं बोला पहले इस पानी को ख़त्म करते, उसके बाद फिर हम अगले दिन फ्रेश पानी भरेंगे। तो जल्दी से झाड़ू मारते। तो अभी हमारे खाला उठ के बाहर आ चुके हैं, देखो खाला जान। बोलो। कुछ मत बोलो। तो मिलिए हमारे सलमा दीदी से। वालेकुम अस्सलाम। तो ये हमारे सलमा दीदी है, वो रोड से गुजर रहे थे, हमने उनको पकड़ के वीडियो बनाया। खाना पकाना है, रोटी जी, जाके राशन पानी लेके आइए। तो माशाल्लाह से देखो दुकान के सामने एकदम झाड़ू मार के पानी भी छिप दिया और एकदम फ्रेश कर लिया है। कहते हैं कि अब कुछ दिन, मतलब एक दिन आड़ एक दिन ऐसा पानी आने वाला है। खैर देखते हैं, वैसे भी पानी बहुत पड़ा हुआ है, बाहर का वापर ज़्यादा होता नहीं है। अपने खाला अभी अपन ने क्या किया है,
अभी अपन ने क्या किया उनको बताओ, जाके हमने सौदा लाया है, बाजार से सामान लाया खाना पकाने के लिए वगैरह। हाँ, चौली रोटी हाँ और बिरयानी बनाने के भी मेरे को। जी, आप तो बड़े बिजी इंसान हो कि आपका मोबाइल आपके हाथ से हटता नहीं है। क्यों हटना, टाइम पास। टाइम पास। और यहाँ पर हमारे गिराक आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम नानी, क्या ले रहे जी? 5 रुपए की। या अल्लाह, ये कितने का है? बस एक ही एक ही चाहिए, 1 रुपए की या एक 5 वाली दूं क्या? एक 5 वाली। शुक्रिया। छोरी काहे इतना घूरती हो? बिस्मिल्लाह। तो अब देखो सिर्फ 11 ही बजे और खाला ने हमको खाना भी बना के लाके दे दिया, क्योंकि हमारा शाकाहारी खाना बनता है ना, तो अपना जल्दी हो जाता है। और खाला के लिए और डैडी के लिए वो अलग बना रहे हैं मटन, तो वो लोग अलग चीज़ खाएंगे और हम अलग चीज़ खाते हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। खाला ने 3 रोटी दी, 2 रोटी में चौली खत्म हो गई, ये रात के लिए रख देंगे ये रोटी, है कि नहीं? जाके खाला को दे देते हैं और उनको बोलते हैं कि एक रखो। अभी खाला चिल्लाएंगे, वो बोलेंगे कि तीनों रोटी क्यों नहीं खाया तुमने। ये देखो हमारी खाला रोटी डाल रही है, थैंक यू सो मच। और ये देखो यहाँ पर रोटी है, कितनी अच्छी रोटियां बना रहे हैं देखो। इसीलिए घर में औरत रहनी चाहिए, ताकि घर में चूल्हा रौनक आए और चूल्हा भी जलते रहे। तो अभी फिलहाल नवाज है हमारे साथ और नवाज हमारे साथ वीडियो बना रहे हैं। तो अभी 11:30 बजने को है और हम अभी घर पे ही पड़े हुए हैं, क्योंकि मम्मी इधर नहीं है तो कोर्ट भी जाने नहीं मिल रहा है हमको। दुकान संभालनी है, देखो सामने हमारा घर है, दुकान है, यहाँ पर सीधे सामने गाड़ी लगी हुई है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाती हूँ कि वहाँ पर आप सीधा स्ट्रेट देख रहे हो ना, वहीं पर बस वहीं पर कोर्ट है और कचहरी भी वहीं पर है। मतलब इतना नज़दीक है हमारे कोर्ट, मगर फिर भी हम जा नहीं पा रहे, क्योंकि अगर हम वहाँ पर जाएंगे तो दुकान कौन संभालेगा? सही बात है कि नहीं? तो इसीलिए इंशाल्लाह जब मम्मी आएंगे तो हम फिर से कोर्ट जाना चालू करेंगे। मैं बोला मम्मी आप उधर ही रहो, मैं आपका आधार कार्ड पैन कार्ड वगैरह सब उधर का ही बनाती हूँ, आप इधर आओ ही मत, और फिर मैं वकील ही नहीं बनूँगी और फिर सब धरा का धरा रह जाएंगे, आप उधर ही रहो। फिर आप ही सोचो यार, इतना दिन अपने बाल बच्चे से कौन दूर रहता है। खैर, तो मतलब यहीं पर से ही आपको वकील लोग सब दिख जाएंगे, वहाँ पर सामने उधर ही कोर्ट है, इतने नज़दीक है कि हमारे कोर्ट। तो इस बात का बेनिफिट भी है, अल्लाह का शुक्र है। अगर अब जो नसीब में लिखा है वही होना है, जब मौका मिलेगा तब हम जाएंगे। अब हमारे नसीब में आराम लिखा है तो हम आराम ही करते हैं कि नहीं? नवाज इधर आओ भाई कुछ बोलना चाहोगे आप? हाँ। क्या बोलेंगे? आवाज नवाज नहीं, मैं कह रही हूँ कि आप कोर्ट जाते हो, स्कूल जाते हो? हाँ जाते हैं ना कहाँ जाते? स्कूल। हाँ, स्कूल रोज जाओ ताकि आप भी वकील बनो, बड़े ऑफिसर बनो, ठीक है? हाँ। हाँ तो ठीक है, बस यही आप लोगों से कहना था। और बाकी आज दिन भर में जो भी होता है हम आप लोगों को ज़रूर बताएंगे, है ना नवाज? हाँ। हाँ, कुछ पता नहीं उसको, लेकिन फिर भी हाँ बोल रहे हो। नवाज क्या खा रहे तुम? चॉकलेट। किसने दी आपको? तो शहजादी पुप्पू? हाँ। हम आपके पुप्पू है? हाँ। क्या दीदी है? दीदी? हाँ। अरे हम आपके दोनों है, पुप्पू भी है और दीदी भी है। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम टू अस। थैंक यू सो मच। प्लीज विजिट द स्टोर अगेन एंड सिट अंटिल योर मॉम कम्स हियर, ओके? तो माशाल्लाह देखो, ये हमारे ज़ेरा दीदी का आज गैदरिंग है और वो गैदरिंग में जा रहे हैं। ये उनकी पुप्पू है, मम्मी है। हाँ, तो अभी तीनों जा रहे हैं गैदरिंग में। ऑल द बेस्ट, बाय बाय। तो अभी एक जार वाले मामा हमारे हाथ आए हैं, वो बोल रहे उधर ही लेके आओ जार, वहाँ पर गली में वहाँ पर खड़े, तो वहाँ पर ही लेके आओ। यहाँ पर लोगों के डर से वो इस एरिया में आ ही नहीं रहे, लोग कुछ इस कदर बदनाम करते हैं गलियों को। अब दुकान पे भी कोई नहीं, डैडी को बोलती हूँ दुकान पे आओ। तो देखो वहाँ पर सामने जार वाले, वो तो सीधा सीधा जा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह से अभी नमाज का टाइम हो चुका है और हम आ चुके हैं अंदर नमाज़ पढ़ने के लिए। देखो हम जा नमाज पे है, नमाज तो हो चुकी है लेकिन अभी ज़ियारत वगैरह पढ़ने हैं डिवाइन पल्स ऐप से। तो अगर आप लोगों को भी मतलब सूर्य वगैरह एकदम सिस्टमेटिकली पढ़ना है तो आप लोगों को मिल जाएगा डिवाइन पल्स ऐप पे।
तो अल्हम्दुलिल्लाह से अभी नमाज वगैरह पढ़ के हम आ चुके हैं दुकान के ऊपर। और अभी फिर क्या है, अभी संभालते हैं दुकान को और देखते हैं दिन भर में क्या क्या होगा, आप लोगों को भी दिखाएंगे कि जो भी होगा। तो अभी दुकान पे बैठे बैठे बहुत ही ज़्यादा नींद आ रही थी, मगर कोई बात नहीं, हमने अपनी नींद को मारा, इसीलिए तो हमारा बेकार पानी हो गया। कम से कम 100 रुपये का तो सामान गया अपना, तो अपनी जो मेहनत है वो बेकार नहीं गई। और फिलहाल अभी टाइम हो चुका है हमारे राइटिंग सेशन का, तो बैठते हैं जल्दी से राइटिंग के लिए और राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं। देखो हमारी राइटिंग भी हो चुकी है। अभी वाले अंकल आए थे बाहर, तो उनसे हमने लिया है समोसा और चिकली। तो जल्दी से ये दोनों खाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा ऑयली और अनहेल्दी है, तो आप लोग बिल्कुल भी इसे ट्राई नहीं करना, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खोलने का बिस्मिल्लाह। तो ये देखो अभी हमारा पुराना फ्रिज जा रहा है और ये नया फ्रिज आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखो तो अल्लाह के करम से अल्हम्दुलिल्लाह से आ गया हमारा न्यू फ्रिज। ये है वोल्टास कंपनी का और माशाल्लाह से देखो हमने सारा माल वगैरह भी जमा दिया इसके अंदर। और माशाल्लाह से इसकी कैपेसिटी भी काफ़ी ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू हमारे पहले वाला फ्रिज काफ़ी छोटा था इससे। और माशाल्लाह से अब ये बड़ा फ्रिज आ चुका है, अब हमारी टेंशन दूर हो चुकी है, अल्लाह का शुक्र है। तो चलो मैं आप लोगों को इस फ्रिज का पूरा टूर दे देती हूँ, पूरा दिखाती हूँ कि इसका स्ट्रक्चर वगैरह कैसा है और कैसा नहीं। अब देखो मुझे कौन हंसा रहा है, तो मैं आप लोगों को इसका सिनेमैटिक शॉट भी दिखाती हूँ, तो देखो। तो पहले लोग आने से पहले पूछते थे कि ठंडाई क्या क्या है, अब उन लोगों को मौका नहीं मिलेगा, अब उनको डायरेक्टली दिख जाएंगे कि हमारे पास क्या है और क्या नहीं, और डायरेक्टली वो मांग सकते हैं और हम उनको डायरेक्टली दे सकते हैं। तो अपना टेंशन खत्म हो गया और अल्लाह का शुक्र है। तो चलते चलते फ्रिज की इतनी खुशी हो गई कि हमको कब लग गया कि हमें खबर भी नहीं हुई है। देखो खून, हाथ से खून निकल रहा है, पता नहीं क्या लग गया। देखो हमारे बाजी भाई आज वो गैदरिंग में जा रहे हैं, उनके पास इंग्लिश स्कूल जेवियर का है ना भाई। देखो तो ये देखो किसका नाम है, हमारा नाम गलत है, हमने चोरी कर दी। ये चोरी करना बुरी बात है। तो एक पुलिस अंकल ने उनको ये पास दिया है। अरे दीदी गलत इंग्लिश स्कूल की, देखो लेकिन मैं जा रही हूँ सेंट जेवियर में। तो नहीं, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ कि हमने नया फ्रिज लिया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, तो आपको कैसा लग रहा है? हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है, सब कूल मिलेंगे अभी हमको। यस, आप लोगों के लिए बेनिफिशिएंट हो गया। ये देखो गैदरिंग के लिए हमने इतना सामान लिया, ये भी ले। हाँ मेरी दुकान से लिया है। और अब मैं सामान लेती हूँ। गैदरिंग के अंदर ना बहुत महंगा सामान मिलता है। एक वो पॉपकॉर्न कितना का बनता है, 20 रुपए 30 रुपए। एक वड़ा पाव 20 रुपए प्लेट। हाँ बहुत महंगा मिल रहा है, इसीलिए सस्ते में निपटा रहे। मैंने क्या रहा है सेंट जेवियर? अजान हो रहा है दीदी, 10 रुपए में। और बहुत महंगा देख रहे हैं, बहुत महंगा दे रहे। अभी अजान हो रहा है, अजान के बाद हम आप लोगों से मिलेंगे। तो देखो सामने दिलीप नागरे सर है, तो वही जीत के आए हैं, नगर सेवक बने हैं, तो उन्होंने अभी मिठाई बांटी हम लोगों को। ये देखो मिठाई है इसके अंदर, तो हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस टू देम। ये देखो भरपूर मिठाई बटा जा रहा है। मतलब एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि हमारी फ्रिज की खुशी में, हमारे नए फ्रिज की खुशी में ये लोग मिठाई बांट रहे हैं। अच्छी बात है पंजा। तो ये देखो ये हमारे न्यू फ्रिज का पुष्टा है, और यहाँ पर सामने देखो जो पुराना फ्रिज हमारे दुकान में रखा था ना, घर का फ्रिज, वो हमने लाके कंपाउंड में रख दिया है। सुबह खाला इसको धो के अंदर ले लेंगे, और अभी हम अंदर जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। तो चलो जल्दी से जाते हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी नमाज भी हो चुका है, अभी जाते हैं दुकान पे हमारे नए फ्रिज के पास। और आप म्यूज़िक के साउंड सुन सकते हैं, ये उसी गैदरिंग की आवाज़ है। ये वही स्कूल का गैदरिंग है जिस स्कूल में इलेक्शन हुआ था ना, ये उसी स्कूल का गैदरिंग है। जेवियर स्कूल, सेंट जेवियर स्कूल अच्छी स्कूल है, लेकिन मेरी स्कूल से अच्छी नहीं है।
इंग्लिश गाने सब। तो माशाल्लाह से देखो मेरा दुकान कितना रोशन रोशन दिख रहा है, अल्लाह का शुक्र है। तो यहाँ पर देखो आप, ये जो होल्स देख रहे हो ना आप, ये लंबे लंबे छेद देख रहे हो ना, इसमें से ना हवा निकल रही है। जो कंप्रेसर है ना वो जब घूमता है ना तो हवा छोड़ता है, तो उसके लिए जाने के लिए जगह रहनी चाहिए, इसीलिए ये स्मार्ट होल्स बनाते हैं। पहले यहाँ से खुला रहता था, अब इतना स्मार्ट हो गया है कि उन्होंने ऊपर से होल्स बना दिए। हाउ स्मार्ट इज दैट, वाओ। और अभी यहाँ पर स्मूदी भी ऐड हो चुका है, अल्लाह का शुक्र है। इंशाल्लाह ऐसे ही ऐड होते रहे आप सबकी दुआ से और अल्लाह के करम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह से खाला ने हमारे लिए खाना भी ला चुके हैं। ये इतनी सारी रोटी, 3 रोटी और ये हमारी चौलाई। तो जल्दी से इसे खाते फिनिश करते और आराम से बैठ जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह से इस नए फ्रिज के साथ अब वक्त आ गया है कि हम आप लोगों को अलविदा कहें और इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करें। तो बस मैं यही कहना चाहूँगी कि देखो, दूसरे लोगों से जलो मत, उनकी खुशी में खुश रहो, क्योंकि अगर आप दूसरे की खुशी में खुश रहेंगे तो अल्लाह आपकी खुशी को और दुगनी कर देगा। तो बस अपना भी यही नेचर रहा है कि हम दूसरों की खुशी में खुश रहे हैं और आप भी दूसरों की खुशी में खुश रहो, फिर अल्लाह इंशाल्लाह कड़ी से कड़ी जोड़ता जाएगा और आपको जो मिलना है वो मिलता जाएगा। ठीक है, इस व्लॉग को यहीं पर एंड कर देते हैं। टिल दैट टाइम बी हैप्पी, मेक हैप्पी, स्प्रेड ह्यूमैनिटी एंड मेक इट टुडे ऑसम सो दैट यू आर यस्टरडे गेट्स जेलस। कि अभी जन गण मन चालू है ना लाउड स्पीकर में, इसीलिए हम खड़े हो गए।